नमस्कार दोस्तों, स्वागत है शिवम स्टूडियो असम टेक्निकल यूट्यूब चैनल में। आज फिर से एक नया वीडियो लेके मैं आप लोगों के सामने DJI 4000 एम्पलीफायर लेने वाला था। लास्ट वीडियो में आप लोगों ने देखा, लेकिन मैं नहीं लिया क्योंकि इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम निकल के आया था, मुझे अच्छा नहीं लगा। आहूजा का जैसे हम साबूफर लिया हूँ मैं, तो साबूफर के लिए 800 वाट के लिए हजार वाट्स निकलने वाला आहूजा का ही एम्पलीफायर ये आप जो देख रहे हैं LXA 4500 मॉडल, बहुत बढ़िया मॉडल है। सबको पता है ये बहुत अच्छा मॉडल है, DJI से भी बहुत बढ़िया है। मैं ये डिसाइड किया, ये डिसीजन लेके ये लूँगा, तो इसीलिए मैं ये आज लेने के लिए आया हूँ। तो आप लोग देखिए वीडियो कैसे होगा, साउंड टेस्टिंग भी देख लीजिए। इस वीडियो में सारा आप लोग देख पाएगा। With you, I can't be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines and heals. With you, I wanna stay with you. It's been so cold since you have been gone. Like I was